उड़ा दे उड़ा दे उड़ा दे उड़ा दे उड़ा दे। हाँ मस्त है। उड़ा दे उड़ा दे उड़ा दे उड़ा पूर्ण कर पूर्ण कर पूर्ण कर। तेल डोला को ठीक है। यार चंदा ठीक है मस्त बन गया। और दुनिया दौड़ दो सर ने आपका स्वागत है हमारी एक और न्यू वीडियो के अंदर। तो भाई आज आप डालने ला रहे हैं वो टायर भी बाइक के अंदर डालने ला रहे यार। अनिलो वो बाइक लेके जाने ला रहे और ये लड़न ला रहे है जितना नागे हो गया रेडी तो पालो हो रही हो चला लेगी आ गया खेत में। ठीक है एक आ गया फिर वापस आ गया। किन्ने बगे है ना चाहे फड़ तोड़ना आया तक चकले हुए किलो आह क्यों को नहीं की दो बराबर ले चला बेटा फिर मिला के। तो भाई नीलो ले गेड़ो मोटरसाइकिल वो अब आए हुए बाकी शाम होना रही है। ठीक है वो नीलो आ गयो ये दोनों मोटरसाइकिल खड़िया और शाम होगी भी हैं तो पर कोई दिक्कत की बात को नहीं आप चेंज करना है वो कर दें। ला कट बेक टायर चेंज करा पतला कर ला मोबिल चक्कर है टायर पतलो कर ला टायर है। हाँ लार लो सुबह गाल देगा। हाँ हाँ एक बार ईंट लगा दिया नीचे ऊपर नवस की लगा दे होगे लग गयो आगूंगे आगू तो कोई नहीं लारा बदन बदन दे दिया बोर लिया बिन लिया पहला बस बैक कर बैक कर बैक कर ले बैक अरे बैक कर ले यार मार सो बस ये ना करे ईंट और कम्बल है मेरे कन ईंट चक ली। हाँ इली साइड में लगा दूंगा और देखी क्या कर ला रही है अब चक बोल कटी सेट है। एक बार यार फोन रख दिया दोनों ला जाओ नहीं तो सावड़ कर लिया का फोन स्टार्टिंग में रख दिया और दबा दबा टायर चेंज करा बे टायर का लाना इंगमा। हाँ जी वो टायर इसके अंदर डालेंगे ये टायर उसके अंदर डालेंगे। मैं वो इल्ली साइड में ठीक है मैं वो आन क्यों कौन ला रही हूँ सारो जोर मार लियो पतंदर ठंडा है की करियो लेकिन एक सेकंड अच्छा घुमा दियो रे मैं घुमा बैंगन दियो प्रणो ओ ठंडा है कि रुक रुक उल्टो उल्टो कर अब इन कर रहा कि उल्टो ठीक है मैं मुझे यार आन क्यों कौन ला इल्ली साइड में हाथ मार के तो क्यों मारा और की बात हुई 3 घंटा हो गया माथा हमारा तो कद लग गया आएंगे ओ यार इतनी देर में मैं एक लोग आ दूं की बात की होगी अरे भाई जी उन दो गा रही ओ देखी अट्टू साहब कौन दिखना रे देखी अनिला
ओए ए बंदा का मोटरसाइकिल का इंजन है ओ बंदा का मोटरसाइकिल का इंजन इना आगे देख के रखे भाई जी शोकर मुंदो कर रखी है मैं यार बात की होगी आन कौन ला रही हो इल्ला बस आगे देखो अंतिम मोर ले काट अभी ने तो कर साउंड कर ओके करे जल्दी टेर अब कर साउंड इन कर साउंड कर एक हाथ में फोन पकड़ रखी है यार कर दोगे क्या कर दोगे इन बिचारा क्या करना बता श्री फोन पकड़ दे दूर पास हो भाई जी मैं गलती हूँ एक लो ठीक है पापा मानदा ट्रे रिमोट से लगाएंगे भाई काम वो मत होना रे एक तो दौर तो ही कोई काम है आलियो ए ओ कर दियो आलियो गद्दी में विल पास पार क्यों को निकड़ियो के बात होगी 3 मिनट हो माथा मरान वक्त की हुई ले नटिंग मैं मुझे गाल दियो कर ऐसे गिलवा दियो को ए तने गाल नो भी क्यों नहीं तने गाल नो भी क्यों नहीं बस आ गया इन बी जी खोलियो कहाँ से आ जाते हैं लोग वहीं पर रहे हुआ फिर कहाँ मिस्त्री में अच्छी नहीं हो इना ये अंदर है और पकड़ कर दूध पीगा भी दो नट ए पड़ा ए रे यार ये गम्मा का फिर मेरे लगे चारों दो में कौन यार ले यार ला बोले ला अब घर कौन कौन था आप ही कर दियो मुंडो गाल ये करेगो तेरे लो एक नट गाल दिला लो पासे खड़े रहते नट मैं ले गया मैं ये तेरे लो करतो हाँ मर सके करे खोल ही ले सारा नहीं साथ तो बार कौन करता वैसे तो नहीं है ये घूम दियो है इसको ब्रेक लगी डर रहा घूमना को नहीं वो आ गया स्प्लेंडर की चीज स्प्लेंडर में ना होगी तो किम होगी बुड्ढो की जरा को ये पत की होने जो मैंने भी पर यो रोब के नड़ो ले किलो गालो वो किलो तो मेरे लोग ही हो ना किलो तेर लग गया ले नट दे नट्टा को बेरो को नहीं मैंने 13 लगो मेरे यो तेरा यो मेरा यो तेरा यो मेरा लो गाइस हमने कर दिया फिट इसको लेके जाएंगे बाहर और देखेंगे चोर कितना का सुबह टाइम उठा जाऊंगा मैं थाल तक का ताली बनना सामने आ मुंह गिस्सो भी ना चाबी लगी ना पानो लाग्यो की को लागे टेंट तक की बिंगर वो लगाना पड़ो स्प्रिंग पड़ गयो बिंगो इंगो वो भी सीधे कर रखा है हाँ अरे मम्मी भाई फ्रंट में टकाट कर लियो इंगे बैक और गाल देंगे किस दिन में यार बिंग आगे मटकाट लगा दियो मोटर टेर कर लियो ठीक है सना रिम ही मतलब रिम सके चेंज करी है और रिम में सतपाला हुआ वो मेरू है यार याद करके देखिया आज की गिट्टी है नहीं ये आया सतपाला ही यार बिया देख यार मेरे लिए रिम का सके चेंज हुई मेरी रिम का माई देगी
तेरे लिए मैं रिम गवाई हाँ और बात मेरे चुकी बाकी सही है। देखिए रिम का सगी है, बात चेंज हुई है, ठीक है नहीं। तो भाई वो आ गया 12, ठीक है। रात रात में टेप बदल दिया मैं। ये तो दिख गयो किश हो गया भाई। धुम्मा ठागी धुमर लागी टायर गालते ही मारे जोर के कौन घूमी का बड़े बिता बिता बड़े बेद बित्ते ही रहो टायरों के ठा बड़े लार लो फर्क हो है। अंधेरा करके रिमोट सही बन गया है। ले मन चला के देखने दे। हटा दे हटा दे हटा दे हटा दे हटा दे। ब्रेक कसी घने कस जो सारा सिरा लगा दिया मैं। हाँ मेरे लम जानवो चिप्पे रे में तो आपनो है दी जन ना। अरे ब्रेक क्यों नहीं है, ये क्यों नहीं दे। ये देखो वाह लाइटा यार चंदा ठीक है मस्त बन गया। रोक ला रही है चौक ला रही चौक में चक्कर ला रही है। हाँ मस्त है। उड़ा दे उड़ा दे उड़ा दे पुरना कर पुरना कर पुरना कर। तेल डोला को ठीक है। और दुनिया दौड़ दो। तो भाई करनूर आ गया। एक इन यार करने का नहीं, इनको मतलब फेस सही करने का इतना ऊंचो चकनो बड़ा है। बात सुन के नाम ले या तो मैंने अट्ठा करना बड़ा ऊपर ज्यादा बस सही है। बिम की निकली नहीं मेरे लमे रेतो निकलियो रेतो तो निकलियो रेतो निकले मेरे हाँ ये कांप सी निकली मेरे लम और की क्यों निकलियो। जगा दे फिर लेटा लूटा दिखा दे मर्च के ला ए ट्रायल लेके देखने दे ना तू ट्रायल को जी लिया है पर ने चाल ये बात है। तन्ने को हां बिल ले लेने दे तन्ने को ले ये सारा चक्कर मैं तो कौन चक्कर है मैं तो को नहीं मैं चक्कू को मोटरसाइकिल चक्कर ना चला के देख लेने दे कौन चक्कू में सतवाले आन बड़न दे दलटे का आजा गेड़ी मार गया बोल रहे हो। ये क्या हो गया, भीग गया सारा का सारा बीज रही है। जोर को मार का मार जोर को मेरा तो की जानो कोनी स्वेटर इंगी है। लॉक कर दे ये ओला अम्मा बढ़ गया हो। अरे तो घट रहे दे कौन दे दे कोई कौन दे दे दुकान मंगल कर जे कोई ले जे दे तब ओला सागे ले ले फिर तेल को नहीं परला बस जोड़ डाल दे तले लोटियो दिखा ले लोटियो ना खड़ी कर तो फटते हुए एक आते को पकड़ ले ना पकड़ तो बड़ा कर ना मारती उतर जा भी हमें तो बैठे हैं ये बैठे दोनों लात लगा रखी नीचे उतर जा। मैं तो कौन लगा रहा कि भरोसा ना रे जी मैं लगा रखी है उतर जा। ओला ओला नहीं उतरे हैं सर वो नाम लिख रहा है लंबो के नाम लिख है टेप चेंज कर दियो टेप चेंज कर दियो नाम भी जाने हो गए। इन्हें बत्ती देख आते जिम बोल रहा है अनी पेंट खोल दी वो तो ये खोल दी रुक रुक भैंस नहीं जाने दे जने कच्चे ही खोल वीडियो बंद करनी वो नहीं है वीडियो बंद कर दे वो नहीं है अनिल अनिल कष्ट करी नहीं। तो भाई बाइक ने लेके आ गया अंदर, ठीक है। एक बार तो इतनी देख लियो, बाकी सुबह
या फिर अब का टाइम मिलेगा नहीं जब बाहरों सोनी तरह लुक दिखाऊंगा था कि किसी की लगे बीएनओ अब सही लगे पीछे मत काट लोगे आगे मत काट लोगे सही करेंगे अब सही लगे बाकी सुबह चेक करा भाई अगर थाने आ वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई लाइक चैनल सब्सक्राइब कर दिया आपने चैनल पर न्यू हो तो आपने चैनल ने सब्सक्राइब याद करके कर लिया ठीक है और वीडियो किसी लगी बा कमेंट कर दिया आपा मिला एक और न्यू वीडियो में तब तक के लिए भाई बाय बाय थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग